क्या आप परेशान हैं? बीमारियों जैसे पेट, छाती, थायराइड, दमा, नस, गठिया, ब्लड प्रेशर, शुगर, गुप्त रोग, लीवर रोग, चर्म रोग, श्वास रोग, निमोनिया, जॉन्डिस, डेंगू, टाइफाइड, मलेरिया, माइग्रेन, मिर्गी, डिप्रेशन, ब्रेन हेमरेज, स्ट्रोक, लकवा रोग से तो अब इलाज होगा आपके भरोसे के साथ। जी हाँ, और सब आपके बजट में। पल्स मेडिको, सदर अस्पताल के सामने, गोपालगंज। यहाँ डॉक्टर दीपक कुमार, जनरल फिजिशियन, भूतपूर्व रेजिडेंट मेडिकल ऑफिसर, आयुष्मान अस्पताल एवं ट्रामा सेंटर गुड़गांव, भूतपूर्व रेजिडेंट मेडिकल ऑफिसर, कमला सुपर मल्टी स्पेशलिटी अस्पताल गुड़गांव, भूतपूर्व रेजिडेंट मेडिकल ऑफिसर, तीर्थराम अस्पताल गुड़गांव, भूतपूर्व रेजिडेंट मेडिकल ऑफिसर, कैनविन आरोग्य धाम गुड़गांव। जी हाँ, तो अब बीमारियों के इलाज के लिए पहुंचे आपके भरोसेमंद पल्स मेडिको में, सदर अस्पताल के सामने, गोपालगंज, जहां ऑक्सीजन, नेबुलाइजर, ईसीजी एवं मॉनिटर की सुविधा उपलब्ध है। सुनी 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 भैया, बहन, चाचा, चाची, रोगा गोपालगंज में डॉक्टर दीपक कुमार जी कर रहल बानी बेहतर इलाज। जी हाँ, कोनो भी बीमारी सतावे, जैसे पेट में कोनो रोग होके, छाती के परेशानी होके, थायराइड अगर हो गइल बा, दमा, नस के परेशानी रोगा के परेशान करता, गठिया, ब्लड प्रेशर, शुगर, गुप्त रोग, लीवर, चर्म रोग, श्वास रोग, निमोनिया, जॉन्डिस, डेंगू, टाइफाइड, मलेरिया, माइग्रेन, मिर्गी, डिप्रेशन, ब्रेन हेमरेज, स्ट्रोक, लकवा के रोग से अगर परेशान बानी तो अपना सदर अस्पताल के सामने गोपालगंज में खुल गई बाटे पल्स मेडिको। जी हाँ, पल्स मेडिको ऑक्सीजन, नेबुलाइजर, ईसीजी और मॉनिटर के सुविधा के साथ एजा बानी। जी हाँ, डॉक्टर दीपक कुमार, जनरल फिजिशियन, तरवा सभे जरूर एक बार इलाज खातिर पहुंची पल्स मेडिको। इलाज हुई एकदम बेहतरीन और रउआ मिली हर रोग से निजात। एक बार जरूर आई पल्स मेडिको डॉक्टर दीपक कुमार जी के पास। रोगों ने कर दिया है परेशान, तो गोपालगंज वासियों, आपके लिए आया है पल्स मेडिको बन के निदान। जी हाँ, पल्स मेडिको सदर अस्पताल गेट के सामने गोपालगंज में है पल्स मेडिको, जहां है डॉक्टर दीपक कुमार, जनरल फिजिशियन। कोई भी बीमारी हो, पेट, छाती, गैस्ट्रिक, थायराइड, शुगर, बीपी या स्ट्रोक, इसके साथ साथ आप परेशान हो अगर गुप्त रोग, चर्म रोग, सांस के रोगों, निमोनिया, जॉन्डिस, डेंगू, टाइफाइड, मलेरिया, माइग्रेन, मिर्गी, डिप्रेशन, ब्रेन स्ट्रोक और लकवा आदि रोगों से, तो एक बार जरूर आएं पल्स मेडिको में। ऑक्सीजन, नेबुलाइजर, ईसीजी और मॉनिटर की अत्याधुनिक सुविधा से लैस लाइफ सपोर्ट सिस्टम वाला पल्स मेडिको, सदर अस्पताल के सामने, गोपालगंज। एक बार जरूर इलाज के लिए पहुंचें। बीमारियों का इलाज भरोसे और अपनत्व के साथ। जी हाँ, पल्स मेडिको। पल्स मेडिको, जहां आपकी बीमारी को जड़ से मिटाने के लिए हम आपकी सेवा में हैं। यहाँ है जाने माने डॉक्टर दीपक कुमार, एमडी, बेंगलोर और गुड़गांव के विभिन्न हॉस्पिटल्स में एक्सपीरियंस प्राप्त। जी हाँ, डॉक्टर दीपक कुमार के द्वारा सभी तरह के रोगों का इलाज, जैसे पेट, छाती, थायराइड, दमा, नस, गठिया, ब्लड प्रेशर, शुगर, गुप्त रोग, लीवर, चर्म रोग आदि का इलाज किया जा रहा है। अगर आप परेशान हैं निमोनिया, जॉन्डिस, श्वास रोग, लीवर, चर्म रोग, टाइफाइड, मलेरिया, माइग्रेन, मिर्गी, डिप्रेशन, ब्रेन
स्ट्रोक या हेमरेज से या लकवा रोग ने आपको परेशान किया है तो एक बार पल्स मेडिको सदर अस्पताल के सामने गोपालगंज में डॉक्टर दीपक कुमार से जरूर कंसल्ट करें और अपने बीमारी का बेहतर इलाज पाएं। जी हां, पल्स मेडिको, पता हमारा याद रखें, पता है सदर अस्पताल के सामने गोपालगंज।